तो दोस्तों फिर हम एक अच्छा वीडियो लेके आए हैं। यह है आसूस का एक लैपटॉप X570U। हमने इसमें एक SSD लगाई है और M.2 SSD लगाई है NVMe। और जब ये हमारे पास ये लैपटॉप आया था तो इसकी स्पीड जो थी विंडोज़ की बहुत स्लो थी। आप ये मान के चलिए कि इसको डेस्कटॉप को आने में लगभग आप 5 से 7 मिनट लग जाते थे। और दोस्तों हमने इसमें SSD लगाई तो लगभग 15 सेकंड में इसका डेस्कटॉप आ गया। तो दोस्तों हमने क्या, कैसे और किस तरह से लैपटॉप को खोला, SSD कैसे लगाई, कौन सी कंपनी की SSD लगाई, तो दोस्तों पूरा वीडियो देखने के लिए इस वीडियो को स्किप मत करिएगा, क्योंकि आसूस के लैपटॉप खोलने में थोड़े टिपिकल होते हैं। तो इस लैपटॉप के अंदर हमने सबसे बड़ी बात, ये i3 6 जनरेशन का लैपटॉप है। और इस 6 जनरेशन और 7 जनरेशन के कई लैपटॉपों में ऐसा होता है कि M.2 SSD नहीं लगती, लेकिन इस लैपटॉप में M.2 SSD लग गई है, और वो भी NVMe। कई लैपटॉपों में NVMe सपोर्ट नहीं करती, तो दोस्तों इसमें M.2 NVMe सपोर्ट कर दी है। ये दोस्तों लैपटॉप का मॉडल है X507U। और हम इस लैपटॉप को पूरा असेंबलिंग करेंगे, और कैसे करेंगे, क्या करेंगे, ये आप पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। और एंड में हम वापस इसका रिवीजन करेंगे कि SSD और SSD की स्पीड में क्या फ़र्क पड़ा, जैसे हमने पहले दिखाया था। तो दोस्तों इस वीडियो को स्किप ना करिए, लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करिएगा। थैंक यू।
दोस्तों ये पूरा लैपटॉप का जो मदरबोर्ड है वो हमने पूरा खोल लिया है। अब इसके अंदर M.2 256 MB NVMe हमने सब फिट कर दी है। तो दोस्तों अब इसको फिट करने के बाद वापस हम पूरा लैपटॉप पैक करेंगे। तो दोस्तों वीडियो में बने रहिएगा।
तो दोस्तों फाइनली ये लैपटॉप पूरा पैक हो गया। अब हमने इसकी पुरानी विंडो चलाई है, अभी नई विंडो नहीं डाली है, और हम आपको दिखाएंगे कि इस लैपटॉप ने इस एसएसडी को एक्सेस किया कि नहीं किया। और ये हमने माई कंप्यूटर के मैनेजमेंट में दिखा दिया, ये एसएसडी एक्सेस हो गई है। अब दोस्तों हम इसमें विंडो डाल के आपको पूरा कंपैरिजन दिखाएंगे। तो दोस्तों ये था इस लैपटॉप का पूरा डेफिनेशन। अब इसमें हमने विंडो डाल दी है और अब आपको हम वापस कंपैरिजन दिखा रहे हैं कि ये एसएसडी और एसडीडी में क्या फ़र्क था। अब एसएसडी हमने डाल दी है तो 15 सेकंड तक टाइम में इसका डेस्कटॉप आ जाता है, और जबकि एसडीडी में ये 5 से 7 मिनट लगाता था। तो दोस्तों लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।